हेलो एवरीवन, अपने नुस्खे में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे खांसी के बारे में और उससे छुटकारा पाने के घरेलू नुस्खे के बारे में। तो सवाल ये है कि क्या खांसी एक डिजीज़ है? तो आपको बता दें, अगर खांसी लगातार 3 हफ्तों से ज़्यादा दिनों तक के लिए हो रही है तो उसे क्रोनिकल कफ कहते हैं और ये एक डिजीज़ भी हो सकती है जिसे हम टीबी के नाम से जानते हैं। दूसरा, जनरली हम सभी को जो खांसी होती है वो 3 हफ्ते से कम ही दिनों के लिए होती है, जिसे एक्यूट कफ कहते हैं और ये सिम्टम को दर्शाती है। आज मैं जनरली जो हम सभी को खांसी होती है, जैसे सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी इत्यादि, उससे छुटकारा पाने के 4 घरेलू नुस्खे बताऊंगी। आपको बता दूं कि ये नुस्खा टीबी वाली खांसी के लिए नहीं है। तो शुरू करते हैं। पहला, 10 से 15 तुलसी के पत्ते और 8 से 10 काली मिर्च, इन दोनों को पानी में उबाल के चाय के तरह बना लीजिए और इसे पिया कीजिए। इसे दिन में 2 से 3 बार पिया कीजिए। एक बार में ही 2 से 3 दिन के लिए ना उबालिए। जिस दिन पीना हो उसी दिन उबालें। ऐसा करने से आपकी खांसी ठीक हो जाएगी, यानी खांसी से छुटकारा मिल जाएगी। दूसरा, 10 ग्राम शहद और 10 ग्राम अदरक का रस मिलाकर गर्म कर लीजिए। उसे चाटने से खांसी ठीक हो जाती है। तीसरा नुस्खा, मुलेठी 10 ग्राम, काली मिर्च 10 ग्राम भून के पीस लें। फिर उसे 30 ग्राम पुराने गुड़ में मिला लें और मटर जितनी छोटी छोटी गोलियां बनाकर ताज़े पानी के साथ सेवन करें, दिन में 3 बार। चौथा, आंवले के छिलकों को सुखाकर चूर्ण बना लें और उसके बराबर मात्रा में मिश्री मिला लें। सुबह सुबह ताज़े पानी के साथ खाएं। मैं घरेलू नुस्खा आजमा चुकी हूँ और मुझे इसका लाभ भी हुआ है। मुझे पूरा उम्मीद है कि अगर आप इनमें से किसी भी एक नुस्खा को अपनाएंगे तो आपकी खांसी आसानी से छूट जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।